Hello everyone, and I welcome you all in the yet another session of Micro to Remain Micro series. Under the topic of general microbiology, we are discussing with bacterial genetics part 2, and today we are discussing the topic transduction, right? So in the transduction, see, you know, transfusion, transduction, conjugation, you know, transposons, etc. But in the transduction, people forget, right? कि कंफ्यूज हो जाते हैं. तो मैं फटाफट एक ट्रिक बता देता हूँ. देखो, ट्रांसडक्शन कंफ्यूज नहीं होना है, रिडक्शन, ठीक है? रिडक्शन, ट्रांसडक्शन, रिडक्शन से याद रखें, ट्रांसडक्शन. अब रिडक्शन मतलब, अरे भैया, जब से वायरस आया है, कोविड वायरस, हर चीज़ में रिडक्शन ही रिडक्शन हो रही है, ठीक है? सो ट्रांसडक्शन इज अ वायरस मेडिएटेड प्रोसेस, है ना, बैक्टीरियोफेज, राइट? सो लेट अस राइट डाउन द डेफिनेशन ऑफ दिस ट्रांसडक्शन. So the transduction is the transfer of portion of DNA from one bacteria to another by bacteriophage. Okay, and what is a bacteriophage? See, by definition, bacteriophage is important because it is a virus that infects the bacteria and that multiplies inside the bacteria, that is known as bacteriophage, right? Now, what are the types of transduction, okay? So we are now going to see the types of transduction, okay? So there are two types, the generalized type or the specialized type, hai na? Koi party mein aap jaate hain, kya hota hai? Do tarike ki baatein hoti hain, ya to general baatein hongi, general guest honge, ya fir specialized guest honge, VIP guest honge. So the generalized, why you call it as generalized? Kyunki, first write down, the properties are generalized, right? And in specialized, the properties are specialized. Iska kya matlab hai? For example, dekho, mere paas ek amrit hai, theek hai? Main aapko amrit de dun, to aap amar ho jaoge. That is a specific property. बट मेरे पास एक ऐसा जल है जिसको पीने से आपके सारे रोग ख़त्म हो जाएंगे. शायद हो सकता है आप अमर भी हो जाओ, है ना? हो सकता है आप इतने स्मार्ट हो जाओ कि लड़कियां आगे पीछे घूमने लग जाएं. सो दैट इज़ अ जनरलाइज्ड थिंग कि बहुत सारी चीज़ें, ओके? सो इफ़ वी आर ट्रांसफरिंग डीएनए फ्रॉम वन बैक्टीरिया टू द अनदर, तो जो वो अनदर बैक्टीरिया है, क्या उसके अंदर कोई एक स्पेसिफिक जीन का चेंज आया है, एक स्पेसिफिक फिनोटाइप का चेंज आया है? तो दैट इज़ स्पेशलाइज्ड. जनरलाइज चेंजेस आते हैं तो वी कॉल इट एज जनरलाइज, ठीक है? तो प्रॉपर्टीज आर जनरलाइज, ठीक है, इन रिसिपियंट बैक्टीरिया, ठीक है, इन रिसिपियंट बैक्टीरिया, ओके? नाउ दीज आर ऑल्सो नॉन एज, यस, देखो पहले स्पेशलाइज का देखो, उसके बाद जनरलाइज बताता हूँ. इस एस से आपको याद रखना है दैट देर इज लाइसोजेनिक, ओके? और एबीसीडी में पी क्यू आर एस टी, तो वॉट इज टी? This is, okay, law first we see generalized. तो अगर ये lysogenic है तो ये क्या है? Lytic, okay? So T से क्या था? Temperate, okay? And here it is virulent, ठीक है? अब ये virulent क्यों होता है यार? देखो, जो bacteriophage गया एक bacteria के पास, ठीक है? तो क्या होता है, जिस भी bacteria के ऊपर virus जाता है उसके ultimately death हो जाती है, okay? But in the case of specialized transduction, you are not going to see that. Now let us discuss the mechanism, and first we will see this mechanism, okay? This is the mechanism for generalized one. So dekho, dhyan se dekho, ho kya raha hai? Ye ek bacteria hai, right? A bacteria. Ab is A bacteria ke andar aap kya dekh pa rahe ho? Iske paas mein A DNA hai, theek hai? This DNA is a A DNA, okay? So ab is A DNA ke upar jab ye virus aaya, theek hai? तो क्या होता है, एक्सीडेंटली इस वायरस के पास कौन सा डीएनए था? रेड कलर का डीएनए था. लेकिन अब इस वायरस के पास कौन सा हो गया? ब्लैक कलर का डीएनए हो गया. समझ में आ गया? मतलब ए डीएनए दैट बिलोंग टू द बैक्टीरिया ए हैज बीन इनकॉर्पोरेटेड इनटू वायरस और बैक्टीरियोफाज. नाउ दिस बैक्टीरियोफाज जब वो बी बैक्टीरिया पे गया, पिंकी बैक्टीरिया, पिंक कलर वाले बैक्टीरिया के पास जब वो गया, सो व्हाट यू कैन सी कि जो पिंक बैक्टीरिया के पास पिंक कलर का डीएनए था, वायरस या बैक्टीरियोफाज ने जाकर के ए डीएनए का जो है ट्रांसमिशन कर दिया बी बैक्टीरिया के अंदर. तो आपके पास अब जो नया डीएनए मटेरियल तैयार हो गया, दैट इज ए प्लस बी. अब जब
ये चीज़ हम बोलते हैं तो यहाँ पर एक नहीं, यहाँ पर तीन बातें आ जाती हैं। नाउ व्हाट डज दैट मीन? देखो, जब आपका बैक्टीरियोफाज जाएगा किसके ऊपर? बी बैक्टीरिया के ऊपर में, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि ए और बी जो डीएनए है वो अलग अलग रहें, या हो सकता है वो साथ साथ इकट्ठे हो जाएं, या हो सकता है कि होस्ट इतना ताकतवर हो, जो आपका बी बैक्टीरिया इतना ताकतवर हो कि ए डीएनए को मार दे, है ना। तो इसी आधार पर इनके नाम रखे गए हैं। अगर ये दोनों अलग अलग रहते हैं, यू कॉल इट एज एबॉर्टिव ट्रांसडक्शन। कौन सी ट्रांसडक्शन? एबॉर्टिव ट्रांसडक्शन। या फिर यू सी दोनों मिल गए, दैट इज नॉन एज स्टेबल ट्रांसडक्शन, ओके। बट इट कैन ऑल्सो बी अनस्टेबल, जहाँ पर ए बैक्टीरिया के डीएनए को मार दिया जाता है, ठीक है। तो अगर आप ये वाला सीक्वेंस देखें, तो यहाँ मैंने क्या चीज़ दिखाने की कोशिश की है? मैंने आपको स्टेबल ट्रांसडक्शन दिखाने की कोशिश की है, ओके। चलिए, सो नाउ लेट अस हैव द अनदर वन, दैट इज स्पेशलाइज्ड और लाइसोजेनिक और टेम्परेट वन, ठीक है। अब इसमें क्या होता है यार, देखो अगेन वही है, ए बैक्टीरिया ब्लैक कलर का डीएनए वायरस आया। अब इसमें क्या होता है, अगर आपको याद हो पिछले वाले केस के अंदर आपने देखा था कि ए बैक्टीरिया का जो डीएनए था वो वायरस ने उठा लिया था, बैक्टीरियोफाज ने उठा लिया था। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, वायरस का खुद का डीएनए भी है, साथ में एक्सीडेंटली उसने ए बैक्टीरिया का डीएनए भी उठा लिया, मतलब ए भी उठा लिया और वी डीएनए जो वायरस का खुद का है वो तो है ही है। तो जब ये बैक्टीरियोफाज आपका बी वाले बैक्टीरिया के अंदर पहुंचेगा, तो तब क्या होगा माय डियर फ्रेंड्स, तब आप ये देखिए होगा क्या, जो उसके बच्चे बनेंगे उसके अंदर यू आर गोइंग टू सी ए प्लस वी प्लस बी, ठीक है। सो दिस इज बी, दिस इज वी, दिस इज ए, क्लियर। यहां पर आप ध्यान से देखोगे ना यार, देयर इज एन एरर इन एक्सीजन। मतलब देखो नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली क्या होता है कि बैक्टीरिया जो ब्लैक कलर का डीएनए था, ठीक है, वो हटके वो सारा कौन उठा लेगा? वायरस उठा लेगा, ठीक है, या फिर वायरस के पास खुद का रहेगा। अब ये कैसा झोल हो गया कि भाई बैक्टीरिया का भी रह गया वायरस का भी रह गया? वो इसलिए क्योंकि एक्सीजन जब आप हटाते हो ना, कट करते हो ना, तो क्या होना चाहिए, वायरस का अलग चला जाना चाहिए, बैक्टीरिया का अलग चला जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर एक्साइज प्रॉपर तरीके से नहीं हुआ है, ठीक है। सो दैट इज वाई वेन एवर यू राइट एरर इन, सो यू मस्ट रिमेंबर कि जनरलाइज ट्रांसडक्शन के अंदर देर इज एरर इन पैकेजिंग, है ना, देर इज एरर इन पैकेजिंग, असेंबली, असेंबल करने के अंदर देर इज अ एरर, लेकिन यहाँ पर देर इज एरर इन लाइसिस और एक्सीजन में, देर इज एरर इन एक्सीजन, ओके, इन एक्सीजन, ओके। सो डेथ ऑफ द होस्ट सेल दैट अकर्स इन द केस ऑफ जनरलाइज बट दैट डज नॉट अकर in the case of specialized, that's why it is known as a lytic also, okay. So we have missed a very beautiful and important part, what are the examples of specialized? So specialized ke example bhi special hai, theek hai. You see the lambda phage is a bacteria, now lambda phage in case of E. coli, that is important, okay. And even ye jo aapke paas corynebacterium hota hai na, corynebacterium ka jo toxin production hai, ठीक है, जो उसकी कैपेसिटी है टॉक्सिन प्रोडक्शन की, दैट इज ऑल्सो ड्यू टू स्पेशलाइज्ड ट्रांसडक्शन, दैट इज व्हाई इट इज स्पेशलाइज्ड, आई टोल्ड यू, ओके। नाउ प्रोफेज एंड द ट्रांसड्यूसिंग फेज, व्हाट डज दैट मीन? देखो अभी हमने देखा था कि जब बैक्टीरिया का डीएनए वायरस के डीएनए के साथ जुड़ गया, तो आप उसको बोलते हो दैट इज अ प्रोफेज, डीएनए डीएनए जुड़ रहे हैं। बट व्हाट इज अ ट्रांसड्यूसिंग फेज, दैट इन लिटरल सेंस इट इज फॉर फेज, दैट मीन्स अ वायरस, a virus that possess, virus that possess what, that possess bacterial DNA is known as transducing phage. तो ये आपको दोनों है ना बहुत ध्यान से यूज करनी है टर्मिनोलॉजीज, ठीक है। नाउ वी कम ऑन टू द लास्ट पार्ट ऑफ टूडेज सेशन, वॉट इज द रोल ऑफ ट्रांसडक्शन। देखो आइदर डॉक्टर, आई मीन डी आर मीन्स ड्रग रेजिस्टेंस, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप बात करें प्लाज्मिड फॉर पेनिसिलिन रेजिस्टेंस, ठीक है, प्लाज्मिड फॉर पेनिसिलिन रेजिस्टेंस इन स्टेफाइलोकोकस, ठीक है, तो ये जो यार आता है ना, दिस इज ड्यू टू ट्रांसडक्शन ओनली, ओके। एंड वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट, जेनेटिक
इंजीनियरिंग के अंदर भी ट्रांसडक्शन का काफ़ी रोल आप देखेंगे. सो बाय दिस आई एंड अप दिस सेशन. देर आर वन टू थिंग्स विच आई वुड लाइक टू टेल यू. नंबर वन, दैट देर इज़ अ टेलीग्राम चैनल. इफ यू आर न्यू टू दिस चैनल, प्लीज़ आई हैव मेंशन द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, यू कैन जॉइन आउट देयर. एंड नंबर टू, प्लीज़ डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, सो दैट मी एंड होल माई टीम ऑफ माइक्रो टू रिमेन माइक्रो कैन बी एंथुजियास्टिक, कैन बी मोटिवेटेड एंड कैन वर्क मोर फॉर इट. थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट.